नमस्कार दोस्तों, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये आरआरबी एएलपी के रिजल्ट के लिए है, जो कि फर्स्ट पेपर में उसका रिजल्ट आ चुका है। तो देखिए, आपको गूगल में जाके आरआरबी एएलपी रिजल्ट लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑफिशियल न्यूज़ चैनल्स ने भी वेरीफाई कर दिया है। ये देखिए, 40 मिनट पहले ही ये न्यूज़ आई है, ठीक है। तो काफ़ी लोकल वेबसाइट्स पे आपको लिंक मिल जाएंगे, और बाकी ये लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, वहाँ से भी आप ले सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से आप वेरीफाई कर सकते हैं। देखिए, एक लोकल वेबसाइट है, इस पे से लिंक लेके मैं आपको नीचे वेबसाइट में डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप उठा के देख सकते हैं। मैं आपको दिखाता भी हूँ किसी एक स्टेट का पर्टिकुलर रीजन का, जहाँ का नाम जो है वहाँ का मैं रिजल्ट आपको दिखा दूंगा, इससे आपको मेक श्योर हो जाएगा, ठीक है। और बाकी सारे स्टेट्स के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ। देखिए, कोलकाता का देखते हैं, और इस वीडियो में जैसे आप देख रहे हैं वैसे उस प्रोसेसिंग से भी आप देख सकते हैं। इस वेबसाइट को भी डाल रहा हूँ मैं डिस्क्रिप्शन में, नीचे मेंस वेबसाइट के नीचे ये भी मिल जाएगी आपको, ठीक है। थोड़ा कनेक्टिविटी प्रॉब्लम आएगी जो जो कैंडिडेट्स को पता चलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये ऑफिशियल रिजल्ट है। बनी रही आंसर की के साथ। धन्यवाद।